रमेश के पिताजी बहुत पढ़ाकू थे। उन्होंने सोचा कि घर का तोता भी थोड़ा पढ़ लिख ले तो मजा आ जाए। वे रोज अखबार जोर जोर से पढ़ते और तोते को सुनाते। कुछ महीनों बाद तोता सचमुच बोलने लगा, लेकिन समस्या यह हुई कि वह सिर्फ अखबार की हेडलाइन दोहराता। एक दिन घर में मेहमान आए। पिताजी ने गर्व से कहा, देखिए, हमारा तोता कितना होशियार है। तोते ने अचानक जोर से कहा, भ्रष्टाचार घोटाला 500 करोड़ का। मेहमान हक्के बक्के रह गए। पिताजी ने जल्दी से समझाया, ये तो अखबार से सीख गया है। इतने में तोता फिर बोला, प्याज के दाम आसमान पर। अब तो सब लोग हंस हंस कर लोटपोट हो गए। आखिरकार पिताजी ने अखबार छुपा दिए, लेकिन तोता अब भी रोज चिल्लाता, ब्रेकिंग न्यूज, चाय गरम है। दोस्तों, देखो मैं रो रहा हूं और आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया।